ओम। आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। मैं हिमानी यादव स्वामी रामदेव जी द्वारा संचालित पतंजलि योगपीठ संगठन की एक कार्यकर्ता हूँ। आज मैं आपको खांसी से जुड़ा एक उपयुक्त और असरदार नुस्खा बताने जा रही हूँ। दिव्य पेय, जो कि एक पेय पदार्थ है, स्वामी जी के द्वारा संचालित स्वदेशी केंद्र व आरोग्य केंद्रों पर आपको उपलब्ध हो जाएगा। आप उसकी 2 चम्मच 1 लीटर पानी में 15 मिनट तक उबाल लें और उसके बाद उसे छान कर पी लें। ऐसा आपको दिन में 3 बार करना है। यह नुस्खा आप 3 दिन अपनाएं और आपकी खांसी में आपको बहुत लाभ नज़र आएगा। धन्यवाद। ओम।